अभी अभी क्लास करके आई हूँ और मुझे भूख लग रही है, तो चलो जल्दी से ब्रेकफास्ट बनाते हैं। और ब्रेकफास्ट में आज मैं बनाने जा रही हूँ पैनकेक। धागे तोड़ लाओ चांदनी से नूर के, घूंघट ही बना लो रोशनी से नूर के। धागे तोड़ लाओ चांदनी से नूर के, घूंघट ही बना लो रोशनी से नूर के। शर्मा गई तो आगोश में लो, हो सांसों से उलझी रहे मेरी सांसें। बोल न हल्के हल्के